side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एक नया बिल्ड लेके आए हैं आपकी तरफ से, और आपको पता है हम रियल टाइम बिल्ड तैयार करते हैं जो कि हम डिलीवर करते हैं। तो आज हमने बिल्ड तैयार किया है खिदर भाई के लिए। खिदर भाई आए हैं तो इनके लिए हम बिल्ड तैयार किए, इनके बारे में आपको बताएंगे थोड़ी देर तक। और बिल्ड जो हमने तैयार किया वो परफेक्टली गेमिंग के लिए है, और गेमिंग में ये हाई एंड गेम्स खेल सकते हैं, लाइक फोर्जा होराइजन 4-5 भी खेल सकते हैं, और इसमें आपकी कॉल ऑफ ड्यूटी के वर्जन, फार क्राई के वर्जन, बड़ी बड़ी गेम्स, और होराइजन ज़ीरो डॉन ये भी खेल सकते हैं इसमें। पबजी तो ऑब्वियसली फिर खेल ही सकते हैं। तो इसमें जो सबसे पहले जो चीज़ आती है वो आती है आपकी केसिंग, कैबिनेट जो आता है। जो कैबिनेट होता है वो इसमें हम भाई ने चूज़ किया है जी सिग्नेचर, थंडर सिग्नेचर का केस है, जिसमें आपकी लाइन आती है, RGB लाइन होती है, RGB लाइन, और एक लाइन होती है, और इसमें आपकी USB 3.0, 2.0 हेडफोन जैक, माइक जैक होता है, और एक कलर चेंज का ऑप्शन आता है इसमें आपको, और पावर का बटन आता है, ठीक है। और इसमें जो ये केसिंग की प्राइस है ये 6500 है, और इसमें आपकी कोई फ़ैन RGB इंक्लूड नहीं होता। हमने एक फ़ैन इंक्लूड किया है, हमने इनको एक तोहफ़ा दिया है। अगर आप भी हमें करेंगे तो हम भी आपको कुछ ना कुछ तोहफ़ा देंगे अपनी तरफ से जो हमें अच्छा लगेगा। Oh my God! Wow! Oh my God! ठीक है। उसके अलावा जो इसमें जो चीज़ें इंक्लूड की गई हैं वो है i5 3rd जनरेशन का प्रोसेसर है, जो कि 55 to 65 रेंज के में वेरी करता है। और इसमें आप मदरबोर्ड यूज़ किया है गीगाबाइट का B75 जो यूज़ किया है, वो इसकी प्राइस है 5,000 to 6,000 रुपीज़ के वेरी करती है इसकी भी प्राइस। और इसके बाद आपकी जो हीट सिंक है ऊपर जो कूलर आपको फिट आता है वो इंटेल का, वो होता है 1000 से 1500 की रेंज में ऑलरेडी मिल जाता है उसको। इसमें फिर आपकी जो सप्लाई है वो 450 वाट हमने यूज़ किए, क्योंकि ग्राफिक कार्ड है बड़ा है, और ग्राफिक कार्ड बड़े के लिए एक बात यहाँ पे नोट करें, थोड़ा सा स्टॉप कर रहा हूँ इसलिए क्योंकि आप बड़ी सप्लाई नहीं लगाएंगे, 350 वाट भी लगाएंगे तो चल जाएगा, बट जो अगर बड़ी सप्लाई लगाएंगे 450 से 500 वाट तो आपके FPS ड्रॉप नहीं होंगे। जो मुख्तलिफ आपके क्वेश्चन होते हैं FPS रिलेटेड या आपके हैंग के रिलेटेड कि आपकी PC हैंग हो रहा है, आपका PC बंद हो रहा है, तो वो इस वाले से होता है कि उसको प्रॉपर पावर नहीं मिल रही होती। तो हमने इसमें यूज़ किया 450 वाट प्रॉपर एफिशिएंसी 80+ एफिशिएंसी के साथ जो सप्लाई यूज़ की है वो यूज़ किया है, बेहतरीन ब्रांडेड ओरिजिनल सप्लाई यूज़ की है। और इसकी प्राइस आपको 35 से 4500 की रेंज में इसकी सप्लाई प्राइस वेरी करती है, ठीक है। लो जो प्राइस आती है वो इसी वजह से आती है कि उसमें एफिशिएंसी कम होती है, वो प्रॉपर पावर डिलीवर नहीं कर सकती। अब जो आगे बढ़ते हैं, इसमें आपकी रैम जो आ रही है वो 8GB रैम इन्होंने इंक्लूड की है। 8GB रैम की प्राइस 4 की स्टिक्स हमने यूज़ की हैं बेसिकली। तो 4 स्टिक्स अच्छी रहती हैं क्योंकि इसमें 4 रैम की लाट है। 4 की स्टिक इसलिए अच्छी रहती हैं कि खुदा न खास्ता एक रिस्पॉन्स ना दे तो दूसरी रिस्पॉन्स देगी, और वाइस वर्सा। तो जो प्राइस इसकी ऐड की गई है वो 2000 पर पीस ऐड किया गया है, ठीक है। उसके बाद जो आपकी जो जो स्टोरेज डिवाइस है वो 500GB स्टोरेज डिवाइस यूज़ की गई है, जो कि 100% हेल्थ परफॉर्मेंस के साथ आपके पास आती है। और उसके बाद जो ग्राफिक कार्ड है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट कंपोनेंट होता है आपकी गेमिंग में। अगर गेमिंग और एडिटिंग का आप कंपैरिजन करें तो गेमिंग में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट ग्राफिक कार्ड होता है, जो कि आपका 4GB या 256 बिट है, और RX 570 ग्राफिक कार्ड है, जिसकी प्राइस 38 से 45 के राउंड अबाउट वेरी कर रही है।
तो ये था हमारा बिल्ड, और इसमें जो गेम्स आप चला सकते हैं वो हम आपको बताया। और ये भाई गेम्स हमने इनको रख के दिए हैं, GTA 5 है और डिफरेंट 2-3 गेम्स हमने रख के दिए हैं ताकि ये आसानी से खेल सकें। और एडोबी के फोटोशॉप के भी हमने इनको सॉफ्टवेयर कर दिए ताकि अपनी वर्किंग को कायम रख सकें। ठीक है, तो खिदर भाई हमारे पास आए हैं। खिदर भाई का छोटा सा इंट्रो हम लेंगे। खिदर भाई अस्सलाम वालेकुम, कैसे? ठीक है, ठीक है आपकी? अच्छा खिदर भाई, आपने हमें क्यों प्रेफर किया? मैंने तो इसलिए प्रेफर आप लोगों की, क्योंकि सबसे पहले तो ये मार्केट मैंने पूरी चेक की है अपनी, तो सबसे रीज़नेबल प्राइस मुझे इसी मतलब शॉप की लगी है। और इसके अलावा आप लोगों ने जो बिल्ड करके दिया तैयार, वो बहुत कम टाइम में करके दिया और नहायत आई थिंक कि बहुत ही एक्सट्रीमली परफॉर्मेंस वाइज बहुत अच्छा बिल्ड बनाई है। तो मैंने इसकी परफॉर्मेंस भी चेक कर ली है, गेम भी मैंने स्टार्ट किए, फ्रेम रेट भी बहुत अच्छे आ रहे हैं, तो अदरवाइज नो सच इश्यूज एंड आई रियली अप्रिशिएट योर हेल्प। सही। तो खिदर भाई, हमें आप फेसबुक पेज पे भी, हमारा उमैर कम्युनिटी के नाम से फेसबुक पेज है, वहाँ पे फीडबैक भी दीजिएगा इसको यूज़ करके आप भी। और जो हमारे व्यूअर्स हैं वो भी काइंडली फेसबुक पे जो फीडबैक दें अपना, जिस तरह आपको मुनासिब लगे, अच्छा बुरा कुछ भी, हम इंशाल्लाह अपने आप को इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। तो ये थी हमारी शॉर्ट वीडियो। और खिदर भाई की एक अच्छी बात है कि इन्होंने पूरा मार्केट का रिव्यू करके ये आए हैं। आप भी पूरा रिव्यू करके हमें आजमाएं ताकि हमें भी अच्छा लगे। हम भी आपको सपोर्ट करना चाहते हैं इन टर्म्स ऑफ प्राइस, इन टर्म्स ऑफ सर्विसेज, हर लिहाज से सपोर्ट करेंगे इंशाल्लाह। तो ये थी हमारी वीडियो, और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़, और इसी तरह हमें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहें। थैंक यू सो मच। बाय बाय।